લોકતંત્ર માં જનતા ને ઈવીએમ માં ભરોસો નથી એટલે ભીમ આરમી દ્વારા બેલેટ પેપર થી મતદાન કરવામાં આવે તેવી માંગણી કરવામાં આવી અને જો તે છતાં પણ ઈવીએમ મશીન વાપરવું જ હોય તો સો સો ટકા વીવીપેટ ની ગણતરી પણ કરાવો અને વીવીપેટ ની રિસેપ્ટ મતદાર ના હાથમાં આવી જોઈએ અને તેને એક બોક્સ ની અંદર મૂકી અને તેની ગણતરી પણ કરો સો એ સો ટકા તેની ગણતરી પણ થવી જોઈએ મતદાર તરીકે જનતાને જે પક્ષ ને ઈચ્છતા નથી અને દેશની અંદર જે માહોલ છે તે પ્રમાણે જનતાને સો ટકા સંતોષ નથી અને સંવિધાનની જે પ્રોટોકોલ અને જે ગાઈડલાઈન્સ છે ચૂંટણી પ્રક્રિયા તેમાં પણ કેન્દ્રની સરકાર પોતાનો હસ્તક્ષેપ કરે છે અને સુપ્રીમ કોર્ટની ગાઈડલાઈન્સ પ્રમાણે ચાલતા નથી

ईवीएम का विरोध कर रहे हैं और ये ईवीएम अगर आने वाले लोकसभा चुनाव में 2024 में अगर ईवीएम से चुनाव आयोग ईवीएम से वोटिंग करवाता है तो भीम आदमी भारत एकता मिशन के पाँच हजार कार्यकर्ता वड़ोदरा के अंदर में ट्रेनिंग दे दिए कि ईवीएम को कैसे तोड़ना है कैसे फोड़ना है और ऐसी मशीन जिसे चुनाव आयोग सर्टिफाई कराने गया था तो वो भी सर्टिफाई जो कंपनी का उनने चुनाव आयोग के मुँह पे पेपर मारे थे कि भाई ये जो आप लोग बोले हो सक्य नहीं है याने जो मशीन सर्टिफाई करते आई एस आई कंपनी को कंपनी भी बोल रहे हैं कि भाई आप जो बोल रहे हो बात कि इसको सर्टिफाई करते हो तो उसको सर्टिफाई भी नहीं है यानी ऐसी ऐसी चीज़ हम आज दूध लेने नहीं जाए जो तो भी आई एस आई का मार्क होता है कोई भी चीज़ पे तो उसको चुनाव आयोग तो को उन लोगों ने उस कंपनी पर बहिस्टार कर हम सर्टिफाई नहीं कर दें तो ऐसे ई पे देश का भविष्य निर्भर नहीं कर सकते ऐसे ई पर हम भारत की जनता का भविष्य नहीं छोड़ सकते भीम आर्मी भारत एकता मिशन द्वारा एक खुला चैलेंज करते हैं कि आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में भीम आर्मी अपनी आखिरी खून की बुंद तक लड़ेगी और कहीं भी ईवीएम से चुनाव नहीं होने देगा अगर आपको ईएम से चुनाव करना है तो साथ में साथ में आपको बैट का बॉक्स भी रखना पड़ेगा दोनों आप करवाओ बैट का बॉक्स रहेगा तो भी हम हम मंजूर करते हैं इसको यानी दोनों की गिनती होनी चाहिए वरना आने वाले 2024 के चुनाव में भीम भी चुनाव आयोग को खुली चैलेंज करती है जहाँ भी आप आपका ई रखोगे तोड़ा जाएगा जय जाए भीम जय संविधान जय मूल्यवासी दिल्ली के अंदर हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के वकीलों द्वारा और बीएमआर के संस्थापक द्वारा भी ईवीएम पर बैन और से ऑफ डेमोक्रेसी का विशेष तौर पर आंदोलन छेड़ने की जो रणनीति तैयार हो गई थी तो आने वाले दिनों में अगर ये ऐलान होता है तो बी एम के कार्यकर्ता राष्ट्रीय लेवल पर अगर आंदोलन छेड़ दे तो आप लोगों की रणनीति आगे और क्या रहेगी हमारी रणनीति जो हमारे राष्ट्रीय कमांड है हमारे बी एम चंद्रशेखर आजाद और विनय रतन जी उनके नेतृत्व में अगर जो आदेश है उनके अनुसार हम संवैधानिक दायरे में ईवीएम भोड़ो आंदोलन जरूर करेंगे आपका परिचय मेरा नाम राजेश राठौर संकल्प नगरी होीएमआर में गुजरात प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष